मोहब्बत सिर्फ रोमानवी बातों का नाम नहीं है, ना ही ये बुराई की तरफ राग़िब करती है। मोहब्बत तो एक दूसरे के एहसास का नाम है। मोहब्बत उस शख्स की इज़्ज़त को तोहफ़्फ़ुज़ मुहैया करना है, न सिर्फ दूसरों से बल्कि अपनी ज़ात से भी। उसका लिबास बने जिसमें रहना उसे अच्छा लगे, ऐसा लिबास जो उसके आराम व सुकून का बाइस हो। बेज़ार करने के लिए तो दुनिया मौजूद ही है। किसी के लिए अगर कुछ बनना ही है तो उसका चैन का लम्हा बनिए।